डॉक्टर पुनीत चौबे, सर्टिफाइड कायरोप्रैक्टर, इंटरनेशनली सर्टिफाइड कायरोप्रैक्टर हूँ, जो कि हम पेशेंट्स को देख रहे हैं और ऑन पेपर मैंने लगभग 1.5 लाख से ज्यादा मरीज देखे हैं। मैंने और हमारी टीम ने मिलकर के लगभग 22 साल से मैं काम कर रहा हूँ। इसके अलावा मैं वर्कशॉप्स लेता हूँ अक्रॉस द कंट्री, जिसमें हम इंडिया लेवल पे काम करते हैं। दिल्ली, मुंबई, चेन्नई सब जगह वर्कशॉप लेते हैं और कायरोप्रैक्टिक भी पढ़ाते हैं, ड्राई नीडल पढ़ाते हैं, कपिंग थेरेपी करते हैं और कायरोप्रैक्टिक का स्पेशलाइजेशन भी कोर्सेज कराते हैं, जिसमें सर्टिफिकेट इन कायरोप्रैक्टिक है। जस्ट ये वीडियो लोगों के अवेयरनेस के लिए बना रहे हैं, जिससे पब्लिक को अवेयरनेस हो। लोग क्या है, साउंड के पीछे बहुत भागते हैं कायरोप्रैक्टिक में, जो कि एकदम गलत है। ठीक है, इसलिए गलत है क्योंकि साउंड प्रोड्यूस करना ये कायरोप्रैक्टिक नहीं होता है। इसी अवेयरनेस के लिए हम वीडियो बना रहे हैं। हमें बॉडी का अलाइनमेंट सेट करना है, जिसमें हमें प्रॉपर असेसमेंट करना है। हम क्वालिफाइड डॉक्टर हैं, 9 साल की हमने पढ़ाई करी, डिप्लोमा भी किया है कायरोप्रैक्टिक में, अलग से आउट ऑफ कंट्री से किया है। सर्टिफाइड कायरोप्रैक्टर हैं, असेसमेंट करते हैं पेशेंट का। कितने मेरे वीडियोस यूट्यूब पे पड़े हैं जिसमें पेशेंट है जिसको नेक पेन की प्रॉब्लम है और हमने पेल्विक को सेट किया, ठीक हो गया। इट मींस दैट कि हमारी बॉडी जुड़ी हुई है एक दूसरे से, पूरा अलाइनमेंट करना चाहिए हमें। और एडजस्टमेंट का मतलब है कि कहीं कोई फॉल्ट है, कोई वर्टिब्रा स्टक कर गई, कहीं कोई प्रॉब्लम है, उसको हम सेट करके ठीक कर सकते हैं, कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट। बट इट डजंट मीन कि हमें साउंड प्रोड्यूस करना है। पूरी दुनिया साउंड के पीछे भाग रही है। हमारी क्लास में इतने बच्चे आते हैं, सर साउंड नहीं प्रोड्यूस हो रहा है, साउंड नहीं प्रोड्यूस हो रहा है। उसके लिए वीडियो बना रहे हैं। इतने फेक साउंड लोग यूज कर रहे हैं। हमें किसी का नाम नहीं लेना, ना किसी से हमारी दुश्मनी है। हम सबको अवेयर कर रहे हैं कि फेक साउंड भी बहुत ढेर सारे होते हैं। फेक साउंड के पीछे मत परेशान होइए, प्रॉपर ट्रीटमेंट कराइए और अपना प्रॉपर इलाज कराइए। फेक साउंड कैसे निकलते हैं, ये हमारे साथ दोस्त हैं हमारे, जो अभी फेक साउंड आपको करके दिखाएंगे। पिलो से सर साउंड निकाल के दिखाइए। गुड, वेरी गुड। टॉवल से साउंड निकाल के दिखाइए। गुड, इससे साउंड निकाल के दिखाइए। गुड, मेरे हाथ से साउंड निकाल के दिखाइए। मेरे पेट से साउंड निकाल के दिखाइए। बालों से साउंड निकाल के दिखाइए। बोलिए, सांस लीजिए, छोड़िए जो चल रहा है। किस तरीके से लोग करते हैं। गुड, डरने की कोई बात नहीं। यहाँ से साउंड निकाल के बोलिए, जैसे एक्टिंग लोग होती है। लंबी सांस लीजिए, हाँ, छोड़िए। गुड, वेरी गुड। ये देखो, पेट से निकाल दिया, बाल से निकाल दिया। दीज आर द फेक साउंड्स। साउंड के पीछे कभी नहीं भागना है। प्रॉपर बैक से साउंड निकाल, मोबाइल से निकाल दो भाई, मेरे मोबाइल से साउंड निकाल दो। कला है इसकी, ये देखो, इससे साउंड निकाल दो, बैक से साउंड निकाल दो, डस्टर से साउंड निकाल दो। साउंड पे साउंड निकल रहा है, कोई एडिटेड वीडियो नहीं है। किसी को चाहिए तो हम इस बंदे को बुला देंगे। मास्क इसलिए लगाया क्योंकि इनकी भाई इनको सेव करने के लिए। देखो, ड्राई नीडल की क्लास चल रही थी, ड्राई नीडल से भी साउंड निकाल देंगे। अब सोचिए और क्या चाहिए। ताली बजाओ इनके लिए। इससे भी साउंड निकाल दिया। अब क्या चाहिए। तो भाई मेरे, आपको ट्रीटमेंट कराना है कि साउंड निकालना है, ये आपको डिसाइड करना चाहिए। और मेरे जो प्यारे स्टूडेंट हैं उनके लिए जरूरी है, भाई देखो ना असेसमेंट क्या है, नेक किधर जा रही है, बैक किधर जा रहा है, रोटेशन किधर है, एमआरआई देखो, डिस्बल्ज हर्निएशन है, क्या प्रॉब्लम है, पेशेंट का ट्रीटमेंट करिए। और साउंड निकालना है, जिसको साउंड नहीं निकल रहा है, बेडशीट के नीचे कुरकुरे का पैकेट डालो और पेशेंट को लेटा दो, खूब साउंड प्रोड्यूस होगा। प्लीज डोंट गो बिहाइंड द फेक थिंग्स। असली चीजें करिए, अपने आप को अपग्रेड करिए, क्वालिफाइड बनिए और हमारा कोर्स ज्वाइन करिए। धन्यवाद। चलो।